Hello friends, welcome to our channel Doctor's Bottle Bell Health and Healing with Homeopathy। फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम आ गया है और इस विंटर सीजन आने के साथ साथ ही सबको ज़्यादातर सर्दी जुकाम बुखार होते ही रहते हैं और होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसे ठंड के मौसम में अगर आपके घर में बच्चे हो या बुज़ुर्ग हो या सभी एज को पर्सन की कफ कोल्ड फीवर छींक ऐसे प्रॉब्लम होते ही रहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी ऐसे बहुत ही इफ़ेक्टिव बहुत ही शानदार इम्पॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में, जिसे लेने के बाद आप इन सारी परेशानी से एकदम रिलीफ हो जाओगे और आपके बच्चे बुजुर्ग सब एकदम हेल्दी रहेंगे और इस सारी परेशानी से मुक्त हो जाओगे। तो चलिए देख लेते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप सब अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए फॉर द लेटेस्ट अपडेट। इस ठंडी के सीज़न में अगर थोड़ी सी ठंडे हवा में या फिर ड्राई एयर में एक्सपोज हो जाए या ठंडे पानी से नहाए या कुछ भी ठंडा खा लिया हो, कोई भी कारण से सब कोई बहुत ही ज़्यादा ठंड लग जाते हैं, सर्दी होते हैं, ज़ुकाम होती है, कफ होती है, खांसी होते हैं, बुखार होती है, छींक आते हैं, ऐसे प्रॉब्लम होता ही रहते हैं। तो इससे रिलीफ पाने के लिए फर्स्ट बहुत ही इफेक्टिव एंड बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है एकोनाइट। एकोनाइट एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होता है इस सारे परेशानी के लिए। अगर आप ठंडे खुले हवा में एक्सपोज हुए हो, ड्राई कोल्ड एयर में हो रहने के कारण आपको ठंड लग गई है, खांसी हो रहा है, बहुत ही ड्राई यानी कि सूखी खांसी हो रहा है, बहुत ही ज़ोर से आवाज़ के साथ खांसी हो रहा है, इस कंडीशन के लिए एकोनाइट एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होता है। इसके साथ ही अगर आपको बहुत ही ज़्यादा बुखार है, हाई फीवर है, स्किन एकदम बहुत ही ज़्यादा आपके जो हथेली है वो अगर बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाए, स्किन एकदम ड्राई सा हो जाए, इसके साथ फीवर में अगर बहुत ही ज़्यादा बर्निंग टाइप ऑफ थर्स्ट यानी कि आपको बहुत ही ज़्यादा प्यास लगता है, आप बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में ठंडे पानी पीते हो यानी कि नॉर्मल वाटर खाने के मन करते हैं, ठंड पानी खाने में मन करते हैं, बहुत ही रेस्टलेस होता है, आपकी पूरा बॉडी एकदम रेस्टलेस सा फील होता है, आपको मेंटली और फिजिकली बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेस लगे, ठंड लग गई है, बुखार है, खांसी हो रहा है, सर्दी है, इस कंडीशन के लिए एकोनाइट एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होता है। आपको अगर ऐसे सिम्टम दिखे तो आप एकोनाइट की 30 cH पोटेंसी दिन में 4 बार 2 ड्रॉप्स करके लीजिए। आपको कुछ दिन तक लीजिए, आपको बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। अगर आप आपके बच्चे को ये मेडिसिन दे रहे हो तो 2 ड्रॉप्स के बदले 1 ड्रॉप्स करके दीजिए, आपके बच्चे भी इससे रिलीफ पा जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है हिपरसल्फ। सर्दी के मौसम स्पेशली विंटर के सीज़न में अगर आपको ठंड लग गई है, इस कंडीशन के लिए हिपरसल्फ एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। विंटर सीज़न की जो ठंडा सूखी हवा चलती है, उस हवा में अगर आपको उस हवा के कारण ठंड लग जाए, ज़ुकाम हो जाए, खांसी होता है, यही तक कि फीवर भी हो गया है, इन सारी कंडीशन के लिए हिपरसल्फ एक बहुत ही इफेक्टिव और अच्छा मेडिसिन है। इसके साथ साथ ही अगर आपको बहुत ही सर्दी हो गई है, थ्रोट इन्फेक्शन है यानी कि आपको गले में बहुत ही इन्फेक्शन सा हो गई है, टॉन्सिलाइटिस हो गई है, टॉन्सिल फूल गई है, इसके लिए भी हिपरसल्फ एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आपके गले में दर्द होता है, टॉन्सिलाइटिस के कारण बहुत ही ज़्यादा खांसी हो रहा है, स्पेशली बॉडी के कोई पार्ट्स अगर अनकवर रहे, अगर आप उस पार्ट्स में कोई कपड़े नहीं पहने हो, उसके कारण अगर आपको बहुत ही ज़्यादा खांसी हो रहा है, बहुत ही घर सा आवाज़ होते हैं खांसी के साथ, खास के बलगम को भी
बहुत ही ज़्यादा जो म्यूकस होता है वो भी निकलाता है। खांसी में बहुत ही ब्रीथलेस सा फील होती है, ऐसे लगते हैं कि आपके एकदम सांस लेने में तकलीफ़ हो जाए। इन सारी कंडीशन के लिए हिपरसल्फ एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होता है। आपको हिपरसल्फ की 30 CH पोटेंसी दिन में 4 बारी या 3 बारी कर ट्रू ड्रॉप्स लेने होंगे। आपको बहुत ही इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिल जाएगा। नेक्स्ट बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है एलियम सेपा। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा ठंड लग गई है, बहुत ही सर्दी हो गया है, ज़ुकाम हो गया है, उसके साथ साथ आपको हेड में बहुत ही सर में दर्द हो रहा है ठंड लगने के कारण, और आपके बहुत ही नाक से पानी निकलता है, बहुत ही एकदम वाटरी डिस्चार्ज हो रहा है नाक से, बहुत ही ज़्यादा एकदम बार बार छींकें आती है, बार बार कंटिन्यूअसली छींक आती है, उसके साथ साथ नाक से पानी भी बहता है। इन कंडीशन के लिए एलियम सेपा एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होता है। आपको एलियम सेपा की 30 CH पोटेंसी लेने हैं, दिन में 3 बारी कर ट्रू ड्रॉप्स, आपको एकदम रिलीफ मिल जाएगा। नेक्स्ट है बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन फॉर इन सारी कंडीशन, एंटिम टर्ट। आपकी अगर बहुत ही ज़्यादा कफ यानी कि बहुत ही ज़्यादा खांसी हो रहा है, ऐसा लगे कि आपको एकदम पूरी चेस्ट में स्पूटम यानी कि आपकी जो बलगम है उससे एकदम चेस्ट भर गया है, आप वो खांस के निकालने के ट्राई कर रहे हो लेकिन वो नहीं निकालता है, एकदम घर घर करके साउंड होता है, ऐसे कंडीशन में, और अगर इसके साथ साथ ही आपको बहुत ही ज़्यादा ब्रीथलेस सा यानी कि आपको ऐसा लगे कि सांस लेने में तकलीफ़ हो रहा है, इन कंडीशन के लिए एंटिम टर्ट एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होता है। आपको एंटिम टर्ट की 30 CH पोटेंसी लेने होंगे, दिन में 4 बार करके ट्रू ड्रॉप्स लेने होंगे। अगर आपको बच्चे को ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप ये 1 ड्रॉप करके दीजिए, इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपके सिम्टम वाइज आप इन मेडिसिन को ले सकते हो, आपको बहुत ही इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलेगा और आप इस सर्दी, ज़ुकाम, खांसी ऐसे परेशानी से आराम भी मिल जाएगा। और इसके साथ साथ अपना ख्याल रखिए, ठंड मत लगाइए। और अगर आप सबको मेरी इस वीडियो अच्छी लगी हो, इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपना फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव के साथ हमारी ये वीडियो शेयर करना मत भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। बाय फ्रेंड्स।